हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों गल्फ नौकरी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जो वैकेंसी आया है वो सऊदी अरब के लिए आया है और बहुत ही अच्छी खासी पोस्ट पे आया है। आपको मैं बता दूं कि HVAC एंड चिलर एंड पाइपिंग तीनों डिपार्टमेंट्स का आया है, ऑयल एंड गैस फील्ड के लिए, और कुछ जो है 5 स्टार होटल के लिए भी है। तो आप अगर इसमें इच्छुक हो, आपको लग रहा है कि आप इस कैटेगरी में आ रहे हो, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो। ओके। और दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटरव्यू है वो लगभग 4-5 जगह होने वाली है। जमशेदपुर, कोचिंग, बेंगलोर एंड मुंबई। ओके। जमशेदपुर, कोचिंग, बेंगलोर एंड मुंबई, 4 जगहों पे आपका इंटरव्यू होगा। चारों जगह पे अलग अलग डेट पे आपका इंटरव्यू है। और मैं आपको बता दूं कि HVAC का अगले दिन है, उसके ऑयल एंड गैस फील्ड का दूसरे दिन है। मैं आपको सबका डेट बाई डेट बताते जाऊंगा। ओके। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊंगा HVAC टेक्नीशियन का वैकेंसी जो है। HVAC टेक्नीशियन का उसमें जो है 1600 से 2600 सऊदी रियाल आपका सैलरी है, प्लस साथ में ओवर टाइम है। 8 घंटे के बाद जितना आप ओवर टाइम करते हो उतना आपको प्रॉफिट मिलेगा, उसके सैलरी के अकॉर्डिंग आपको ओवर टाइम का सैलरी मिलेगा। ओके। उसके बाद है दोस्तों चिलर टेक्नीशियन का। चिलर टेक्नीशियन की भी सैलरी उतना ही है, 1600 से लेकर 2600 सऊदी रियाल। ओके। उसके बाद है HVAC फोरमैन के लिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है HVAC फोरमैन का, HVAC डिपार्टमेंट का अगर आपके पास नॉलेज है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ओके। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसमें इंटरव्यू देने जाओगे तो सबसे पहले आपके पास ओरिजिनल पासपोर्ट, अपडेटेड CV एंड आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है HVAC डिपार्टमेंट का, HVAC फोरमैन का इंटरव्यू है, जिसका की सैलरी जो है वो 3000 से 3500 सऊदी रियाल है। ओके। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, यही बताना चाह रहा था कि अगर आप इंटरव्यू देने जाते हो तो आपके पास ओरिजिनल पासपोर्ट, अपडेटेड CV एंड आपका एक्सपीरियंस लेटर एंड आपने जो भी पढ़ाई किया है उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना जरूरी है। और साथ में वाइट बैकग्राउंड का कम से कम 5 या 8 फोटो आपके पास होने चाहिए। ओके। उसके बाद है दोस्तों पंप टेक्नीशियन का। अगर आपने पंपिंग डिपार्टमेंट में पंप टेक्नीशियन का अगर आपने जॉब किया है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप उसमें भी जाके आप अप्लाई दे सकते हो, अप्लाई कर सकते हो पंप टेक्नीशियन में। ओके। उसकी जो सैलरी होगी दोस्तों वो आपके 1600 से लेके 2600 सऊदी रियाल के बीच में होगा, साथ में आपका ओवर टाइम भी होगा। ओके। यानी कि आपका अगर 1600 से 2600 के बीच में अगर सैलरी है, साथ में ओवर टाइम है, तो आपका मिनिमम जो है सैलरी जो है वो 3500 से ज्यादा आपका सैलरी आएगा। ओके। 4000 से एभव भी हो सकता है। ओके। उसके बाद है दोस्तों जनरेटर टेक्नीशियन का। अगर आप टेक्नीशियन हो, अगर आपको जनरेटर वगैरह, DG वगैरह ये सब के बारे में जानते हो, नॉलेज है, तो आप इसमें जनरेटर टेक्नीशियन में आप अप्लाई कर सकते हो। ओके। उसके बाद है दोस्तों HSC ऑफिसर के लिए, मतलब कि सेफ्टी के लिए। अगर आपने ओसा या फिर निवोस कोई भी कोर्स किया है, दोनों में से अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, सर्टिफिकेट के साथ साथ अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आप इसमें जाके इंटरव्यू आप दे सकते हो, बशर्ते आपके पास जो है ओसा या फिर निवोस होना चाहिए। अगर आपके पास ओसा या निवोस नहीं भी है, फिर भी आपने अगर HSC डिपार्टमेंट में अगर आपके पास नॉलेज है, तो भी जाके आप इंटरव्यू में एक बार ट्राई आप कर सकते हो। इसकी 100% गारंटी नहीं है कि लेगा कि नहीं लेगा, लेकिन आप जो इसमें जो है ट्राई आप कर सकते हो। ओके। उसके बाद है दोस्तों HSC सुपरवाइजर के लिए। और मैं आपको बता दूं HSC ऑफिसर का जो सैलरी है वो 4500 से 6000 सऊदी रियाल के बीच में है। उसके बाद है दोस्तों HSC यानी कि सेफ्टी ऑफिसर सुपरवाइजर के लिए। ओके। उसमें जो आपका सैलरी है वो है दोस्तों 5000 से लेकर 7000 के बीच में आपकी सैलरी है, यानी 5000 से लेकर 7000 के बीच में आपका सैलरी है। वो आपके इंटरव्यू पे डिपेंड करता है, जैसा आपका इंटरव्यू जाएगा वैसा आपकी सैलरी लगाई जाएगी। वो आप डायरेक्ट वहां पे क्लाइंट के साथ आप डिस्कस कर सकते हो इसके बारे में। उसके बाद है दोस्तों HVAC मैकेनिकल इंजीनियर का। अगर मैकेनिकल से डिप्लोमा या फिर बीटेक किया है, अगर डिप्लोमा या फिर बीटेक किया है, उसके बाद अगर HVAC प्लांट में या फिर HVAC डिपार्टमेंट में अगर आपके पास नॉलेज है, अगर अच्छा खासा नॉलेज है, आप इसमें HVAC मैकेनिकल इंजीनियर के तौर पे आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, बशर्ते आपके पास जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक्सपीरियंस लेटर और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इसकी जो सैलरी है दोस्तों वो है 4000 से लेकर 7000 के बीच में सऊदी रियाल। ओके। इतनी आपकी सैलरी है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि इसकी जो है इंटरव्यू जो है वो 4 जगह, जमशेदपुर, कोचिंग, बेंगलोर एंड मुंबई। जमशेदपुर और कोचिंग और मुंबई में सब में जो है नेक्स्ट वीक, मतलब कि नेक्स्ट मंथ में आपका जो है इंटरव्यू होने वाला है। अगर दोस्तों आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो जल्दी से जल्दी आप कमेंट करो, कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट करके इसमें अप्लाई कर सकते हो जल्दी से जल्दी।
ओके। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबाओ। और दोस्तों एक जरूरी सूचना है कि अगर आप कमेंट बॉक्स में अगर कुछ नहीं पूछ पा रहे हो तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सअप लिंक दे रखा है, आप उस व्हाट्सअप लिंक पे क्लिक करके गल्फ नौकरी ग्रुप में आप डायरेक्ट व्हाट्सअप ग्रुप में आप ऐड हो सकते हो। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चंस आ रहे हैं, फिर भी कोई परेशानी हो रही है जॉब से रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड, आप उसके एडमिन को मैसेज करके आप कोई भी जानकारी ले सकते हो जॉब से रिलेटेड। ओके, तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू।